الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وعلى آله الطيبين وصحابه المطهرين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو سامعین حضرات ملاحظہ فرمائیں دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو سینے پہ تسلی کو تیرا ہاتھ دھارا ہو دل درد سے بسمل کی طرح لوٹ رہا ہو سینے پہ تسلی کو تیرا ہاتھ دھارا ہو گر وقت اجل سر تیری چوکھٹ پہ جھکا ہو گر وقت اجل سر تیری چوکھٹ پہ جھکا ہو ارے جتنی ہو قضا ایک ہی سجدے میں ادا ہو جتنی ہو قضا ایک ہی سجدے میں ادا ہو اور حضرات ملاحظہ فرمائیں مٹی نہ ہو برباد پسے مر گئی الہی مٹی نہ ہو برباد پسے مر گئی الہی جب خاک اڑے میری مدینے کی ہوا ہو اور اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں پل سے اتارو راہ گزر کو خبر نہ ہو پل سے اتارو راہ گزر کو خبر نہ ہو جبریل پر بچھائے تو پر کو خبر نہ ہو اور کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا یوں کھینچ لیجئے کہ جگر کو خبر نہ ہو درود پاک پڑھیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد بارک وسلم صلاتم و سلام علیک یا رسول اللہ صلاتم و سلام علیک یا نبی اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حضرات ہندوستان یوں تو ہمیشہ ہی صوفیوں اور سنتوں کا دیش رہا ہے روحانیت اور رسحانیت بھارت کے خمیر میں اچھی طرح بسی ہوئی ہے صوفیاء کرام و اولیاء اعظام نے اپنے قدموں کی برکت سے ہندوستانیوں کو بہت نواسا ہے موجودہ دور میں بھی ایسے ایسے باکرامت بزرگ ہوئے جس نے اپنے فیوز و برکات سے زمانے کو مالا مال کر دیا ہے حضرات 19ویں صدی کا آخری دور اور 20ویں صدی کا شروع دور ہندوستان کے لیے بہت سخت تھا ہندوستانی انگریز کی زنجیروں میں جکڑے ہوئے تھے دو قدم چلنا دشوار تھا بھارت میں رہنے والے لوگ قید و بند کی زندگی گزار رہے تھے کئی بار جنگ آزادی ناکام ہو چکی تھی بھارت کی آزادی کے لیے ہر دل سے دعائیں نکل رہی تھی اور باب اجابت سے ٹکرا رہی تھی انگریزی حکومت سے تنگ آ کر لوگ اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار تھے اچانک جنوبی ہند میں ایک مرد حق آگاہ نمودار ہوا جنہوں نے اپنی روحانی طاقت سے انگریزی حکومت کی کرسیاں ہلا دی اور اپنے انداز بزرگی سے بڑے عہدیداروں اور فلاسفروں کو زیر کر دیا ان کی نگاہ ولایت نے ہندوستانیوں کے دل و دماغ میں وہ جذبہ اور وہ حوصلہ پیدا کیا جس کی سخت ضرورت تھی سب سے پہلے اسی مرد حق آگاہ نے ہندوستان کی آزادی کی پیشن گوئی کی اور ہندوستان کی ساری قوموں کو ایک پلیٹ فارم پہ لا کر کھڑا کر دیا جن کی زندگی ملت و یکجہتی کا بہترین نمونہ ہے جنہوں نے اپنی عملی کوشش اور روحانی حکمت سے بے شمار بھٹکے ہوئے لوگوں کو راہ راست پر چلایا جن کو آج بھی زمانہ تاج العارفین سراج السالکین سیدنا سرکار بابا تاج الدین اولیاء علیہ رحمت و رضوان کے نام سے زمانہ یاد کرتا ہے
सामईन हजरात, दीन इस्लाम यानी धर्म इंसानियत की जो खिदमत हिंदुस्तान में औलिया कराम ने की है वो इंतहाई मुनफरिद अंदाज में अवामुन नास के दिलो दिमाग में आज भी मौजूद है और कदम कदम पर उनकी हिकमत अमली की शाएं आज भी दरख्शिंदा और ताबिंदा नजर आता है। जहां जहां कौम को सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता हुई वहां वहां दिलों में औलियाए कराम के एहतराम का एक जज्बा शुक्र भी पैदा हुआ। हजरात, अगर आप बर्रे सगीर पे नजर डालें तो ऐसे ऐसे इस्लामी मरकज नजर आते हैं जहां पर रोजाना हजारों अकीदतमंद हाजिरी देते हुए नजर आते हैं और उन बुजुर्गाने दीन की अजीम खिदमात का तहे दिल से एतराफ भी करते हैं और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं। ताज कौम मिल्लत नैयर बुर्जे विलाजत हजरत बाबा ताजुद्दीन औलिया का शुमार भी उन्हीं औलियाए कराम की सफों में आता है जिन्होंने दीन इस्लाम की खिदमत की खातिर अपनी जिंदगी की तमाम तर रमाइयों को कुर्बान कर दिया, जिन्होंने हुकूकुल इबाद अदा करने में ऐसी ऐसी मिसाल कायम की और ऐसी बेमिसाल जिंदगी गुजारी जो हर मुसलमान के लिए काबिल ताजीम व तकरीम है। हुजूर बाबा ताजुद्दीन औलिया ऐसे ऐसे दौर से गुजरे हैं, ऐसी ऐसी अलमनाक वादियों से गुजरे हैं, ऐसे ऐसे दर्दनाक मंजर का मुशाहिदा किया है जिसके तसव्वुर से अवामुन नास का कलेजा धड़कने लगता है, जिसके ख्याल से इंसानियत दम तोड़ने लगती है। मगर दोस्तों, हुजूर ताजुद्दीन औलिया का वो रूहानी हौसला और इनकलाबी मिजाज कि हर मोड़ पर कामयाबी व कामरानी हासिल करती रही और अपने फैजो करम की बारिश से खुश्क से खुश्क जिंदगी को भी सैराब कर दिया। आज भी जमाना अकीदत के साथ ये शेर पेश करता हुआ नजर आता है, अब्र रहमत तेरे मरकत पे गुहरबारी करे, अब्र रहमत तेरे मरकत पे गुहरबारी करे, हश्र तक शाने करीमी नाज बरदारी करे, फना के बाद भी बाकी है शाने रहबरी तेरी, फना के बाद भी बाकी है शाने रहबरी तेरी, खुदा की रहमतें हूं ऐ अमीरे कारवा तुझ पर। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सामईन हजरात, हुजूर ताजुद्दीन औलिया अलैहि रहमत व रिजवान के तस्करे पर ये दोनों कैसेट वाकियात हालात और उनकी करामतों का बेहतरीन गुलदस्ता है। पेश करते हैं सोनिक इंटरप्राइजेस मीना बाजार जामे मस्जिद दिल्ली। इसलिए खुदा की जात से भरपूर उम्मीद है कि हुजूर ताजुद्दीन औलिया के तमाम मुतअक्किदीन मुरीदीन तहे दिल से इस दोनों कैसेट का खैर मकदम करेंगे और दिल की गहराइयों से समाप्त करेंगे। अल्लाह पाक सबको तौफीक अता फरमाएं। आइए हम और आप अकीदत मोहब्बत के साथ बारगाह रिसालत में वाले रिसालत में वालिहाना अंदाज में दरूद पाक पढ़ें। अल्लाह रब मुहम्मदीन सल्ला अलैहि वसल्लमा नहनु इबाद मुहम्मदीन सल्ला अलैहि वसल्लमा। हजरात, सैयदना सरकार बाबा ताजुद्दीन औलिया की पैदाइश 21 जनवरी 1861 ईस्वी मुताबिक 5 रजबुल मुरजब 1279 हिजरी में पीर के रोज नागपुर के करीब एक कस्बा कामुटी में हुई है जो नागपुर से 15 किलोमीटर की दूरी पर आबाद है। उस वक्त कामुटी में अंग्रेजी फौज की छावनी थी। हुजूर ताजुद्दीन औलिया के वालिद मोहतरम सैयद बदरुद्दीन उसी फौज में सूबेदार की हैसियत से थे। हुजूर ताजुद्दीन औलिया का नस्बी सिलसिला हजरत इमाम हसन अस्करी रजी अल्लाह ताला अन्हु से मिलता है। हजरत इमाम हसन अस्करी रजी अल्लाह ताला अन्हु के पोते सैयद अब्दुल्लाह रजी अल्लाह ताला अन्हु अरब से आकर के मद्रास में मुकीम हो गए थे और आपकी औलादें मद्रास के इलाके में फैल गई। सामईन हजरात, हर घर में बच्चा पैदा होता है
मगर रोता हुआ पैदा होता है। जो बच्चा पैदाइश के वक्त रोता नहीं है तो उसके घर वाले रोने लगते हैं कि बच्चा मुर्दा पैदा हुआ है और यही अलामत है और यही मशहूर है। मगर हुजूर ताजुद्दीन औलिया जब अपनी मां के शिकमे मुबारक से दुनिया में तशरीफ लाए तो न रो रहे थे न मुस्कुरा रहे थे बल्कि बिल्कुल खामोश थे। पैदाइश के वक्त मौजूदा औरतों की आंखों में आंसू आ गए कि शायद बच्चा मुर्दा पैदा हुआ है। दाजिया परेशान थी, औरतें हैरान थी कि बच्चा मुर्दा होता तो जिस्म में हरकत नहीं होती। जिस्म की हरकतों को देखकर दाजिया बाबा को रुलाने की बहुत कोशिश की और बहुत तरकीबें की, यहां तक कि दाइया ने आपके जिस्म पर लोहा गर्म करके दाग दिया जिसका निशान आखिर उम्र तक के रहा। मगर हजरत बाबा अपनी पैदाइश के वक्त रोया नहीं। हजरत मोहतरम, दाइया को क्या मालूम, औरतों को क्या पता किस बच्चा की मुकद्दस पैदाइश में इंसानियत का वो राज पोशीदा है। उसके जिस्म की हरकतों में कायनात की बरकतें छुपी हुई हैं, मगर बाबा के जिस्म की हरकत यह ऐलान कर रही थी कि अरे औरतों, मैं दुनिया में रोने के लिए नहीं आया हूं बल्कि रोने वालों को हंसाने के लिए आया हूं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हुजूर ताजुद्दीन औलिया इरशाद फरमाते हैं कि मैं रोने वालों को हंसाने के लिए आया हूं, मुर्दा दिलों को जिंदगी की भीख देने के लिए आया हूं। उजड़े हुए शहर और बिगड़े हुए माहौल में रहमो करम का नजरिया पैदा करने के लिए आया हूं। दरिंदो सिफत इंसानों को बंदगी का शऊर देने के लिए आया हूं। अखलाक व किरदार का जौहर दिखाने के लिए आया हूं। टूटे हुए दिलों को जोड़ने के लिए आया हूं। मुद्दत से भटके हुए राही को सीधा रास्ता चलाने के लिए आया हूं। हक्कानियत के मुतलाशी को खुद से मिला करके रसूल खुदा से मिलाने के लिए आया हूं। कुफ्र जुल्मत को मिटाया बाबा ताजुद्दीन ने, कुफ्र जुल्मत को मिटाया बाबा ताजुद्दीन ने, अरे दिन का डंका बजाया बाबा ताजुद्दीन ने। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाह रब मुहम्मदीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमा नहनो इबाद मुहम्मदीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमा। सामईन हजरात, हुजूर ताजुद्दीन औलिया अलैहि रहमत व रिजवान के आबा वाजदाद कोलार में सुकूनत पजीर थे। बाबा के खानदान की वजह से ये इलाका कोलार शरीफ कहलाता है। हजरत बाबा के खानदान में कई बुजुर्ग कामिल हुए जिनकी तारीख आज भी रोशन है। हुजूर ताजुद्दीन औलिया के वालिदे बुजुर्गवार मुलाजिमत के सिलसिला से कामुटी तशरीफ लाए और वहीं आबाद हो गए। आपकी पैदाइश भी कामुटी शरीफ में हुई। हुजूर ताजुद्दीन औलिया की वालदा माजदा करीम बीबी साहिबा मदरासी पलटन के सूबेदार शेख मिरासी साहब की साहबजादी थी। ये वाकया बहुत मशहूर है कि हजरत बाबा की वालदा माजदा भी अपनी पैदाइश के वक्त नहीं रोई थी। औरतों ने मुर्दा समझ करके घोड़े पर डाल दी थी मगर आप जिंदा थी, इसलिए आपको घोरन बीबी भी कहते हैं लोग। सामीन हजरात, इस बात से साफ पता चलता है कि हुजूर ताजुद्दीन औलिया की वालदा मोहतरमा भी बचपने से तैयब व ताहिरा आबिदा जाहिदा थी, इसलिए कि जब मां ने एक सिफत होती है तो उसके शिकम नाज से नेक बख्त बच्चा पैदा होता है। आज की पर्दा नशी खवातीन इस्लाम इबरत हासिल करें और इससे सबक सीखें और अपने दिलो दिमाग पर जोर देकर समझने की कोशिश करें कि आज भी औरतें बच्चा जनती हैं और कल भी औरतें बच्चा जनती थी, मगर दोनों में जमीन और आसमान का फर्क नजर आता है। कल की औरतें आबिदा व जाहिदा होती थी, पाक जबान से पाक कुरान पाक की तिलावत करती थी, कल्ब व सुरूर से नमाजें अदा करती थी, गैर महरम से फौरन पर्दा करती थी, हया व मुरव्वत की चादरें
हमेशा सर पर रखा करती थी। इसीलिए उन मुकद्दस औरतों में से किसी औरत के शिकम से गौसे आज़म मुहय्युद्दीन पैदा हुआ है, किसी औरत के पेट से गरीब नवाज मोइनुद्दीन पैदा हुआ है, किसी औरत के शिकम नाज से कुतुबुल आफ्ताब बख्तियार काके कुतुबुद्दीन पैदा हुआ है, किसी औरत के पेट से बाबा शकरगंज फरीदुद्दीन पैदा हुआ है, किसी औरत के शिकम से महबूब इलाही हजरत निज़ामुद्दीन पैदा हुआ है, किसी औरत के शिकम मुबारक से हजरत साबिर अलाउद्दीन पैदा हुआ है, किसी के शिकम से चराग देहलवी नसीरुद्दीन पैदा हुआ है, किसी के शिकम से जलाल विलायत फखरुद्दीन पैदा हुआ है, और किसी औरत के मुकद्दस शिकम से जमाने का बाबा ताजुद्दीन पैदा हुआ है। बच्चा बच्चा है दीवाना बाबा ताजुद्दीन का, अरे बच्चा बच्चा है दीवाना बाबा ताजुद्दीन का, हो गया शैदा जमाना बाबा ताजुद्दीन का, हो गया शैदा जमाना बाबा ताजुद्दीन का। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, आज की औरतें नमाज रोजे से कोसों दूर रहती हैं, फिल्मी गानों में हमेशा मस्त रहती हैं, हलाल व हराम नुतफे की तमीज नहीं रखती, न हलाल व हराम लुक्मे का ख्याल होता है, न आज की औरतों के दिल में अपने शौहर का एहतराम होता है, न पर्दे का लिहाज होता है। दुनिया की बेथा बुराइयों में डूबी हुई रहती हैं, झूठ गीबत और फहश कलामी में बराबर मुबतला रहती हैं, ताना जनी और ताना कशी जिंदगी का मशहूर पेशा बना रहता है, न दिल में खुदा का खौफ होता है, न खुदा के रसूल से मोहब्बत होती है, न इस्लाम की मुकद्दस खवातीन का ज़बां पे चर्चा होता है, सीने में खातून जन्नत के हौसले का छींटा तक नहीं होता, ऐशो इशरत की बेपरवाह वादियों से गुजरती रहती हैं, बेपर्दगी की दीवार बनकर बाजार में निकलती है, गैर महरम की बुरी बुरी नजरें लगती है, मगर आज की औरतों को एहसास नहीं होता, बल्कि अपनी खूबसूरती को उजागर करने की कोशिश करती है, कुदरत की लानतें बरसती रहती हैं, रहमत के फरिश्ते ऐसी औरतों से अपने चेहरे को फेर लेते हैं। सामीने हजरात, यही वजह है और इसी सबब से आज की औरतों के पेट से नमक हराम बच्चा पैदा होता है, बदमाश बच्चा पैदा होता है, जुआबाज बच्चा पैदा होता है, माँ बाप का नाफरमान बच्चा पैदा होता है, दीने रसूल का गद्दार बच्चा पैदा होता है, नाहनजार बच्चा पैदा होता है, बदकिरदार बच्चा पैदा होता है। हजरत मोहतरम सामईन हजरात, आज भी हमारी माँ और बहनें इस्लाम की शहजादी बनकर अपनी जिंदगी को शरीयत इस्लाम के मुताबिक गुजारें और अल्लाह और उसके रसूल के अहकाम पर चलकर जिंदगी बसर करें, नमाज की पाबंदी करें, कुरान की तिलावत करें, तैयबा व ताहिरा आबिदा व जाहिदा सैयदा खातून जन्नत फातिमा जहरा की सीरत को अपनी जिंदगी का नमूना बना ले, तो आज भी औरतों के शिकम से गौसे आजम तो नहीं मगर गौसे आजम का गुलाम जरूर पैदा होगा, बाबा ताजुद्दीन तो नहीं मगर बाबा ताजुद्दीन का गुलाम जरूर पैदा होगा। हुजूर बाबा ताजुद्दीन अलैहि रहमा की वालदा माजदा वह नेक सिफत और खुदा तरस औरत थी कि अपनी जिंदगी की हर सांस पर सुबहान अल्लाह की तस्बीह पढ़ा करती थी और लम्हा लम्हा अपनी जबान मुबारक से प्यारे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम और उनकी आले पाक पर दरूदो सलाम भेजा करती थी। आखिर उसी नेक सीरत और नेक सूरत बीबी के शिकमे नाज से जो बच्चा पैदा होगा वो जमाने का वली नहीं होगा तो और कौन होगा। हजरात, अल्लाह पाक अपने हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदक़े में हर औरतों को हजरत बाबा ताजुद्दीन औलिया की वालिदा की सीरत पर और खातून जन्नत के नक्श कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। सामीन हजरात,
अल्लाह वालों को इस दुनिया में कदम रखते ही सख्त से सख्त इम्तिहान की मंजिलों से गुजरना पड़ता है, कदम कदम पर आजमाइश के पहाड़ों से टकराना पड़ता है, आने वाली तमाम मुसीबतें हंस हंस करके झेलनी पड़ती है, आलाम मसायब की खतरनाक राहों से औलियाए कराम की जिंदगी का सफर शुरू होता है। तारीख बताती है कि हुजूर ताजुद्दीन औलिया अभी बचपन ही के हालत में थे, अभी घुटनों के बल ही चल रहे थे, यानी शेर खारी के जमाने ही में थे, तो शफकते पेदरी से महरूम हो गए। वालिद मोहतरम का साया सर से उठ गया और जब 9 साल की उम्र शरीफ हुई तो वालिदा मोहतरमा भी इस दुनिया को छोड़कर अपने मालिक हकीकी से जा मिली, यानी माँ और बाप के शफकतों प्यार से महरूम हो गए। फिर आपकी नानी साहिबा ने आपकी परवरिश फरमाई और दीनी तालीम से आरास्ता व पैरास्ता होने के लिए आपकी नानी साहिबा ने आपको कामुटी के एक मदरसा में दाखिला करवाया। हजरत बाबा अलैहि रहमा बड़ी दिल जमी के साथ तालीम हासिल करते रहे। जब 15 बरस की उम्र शरीफ हुई तो हुजूर ताजुद्दीन औलिया ने उर्दू, अरबी, फारसी और अंग्रेजी की तालीम हासिल की। तालिब इल्मी के जमाना ही में कामुटी के मशहूर मारूफ बुजुर्ग हजरत अब्दुल्ला शाह रहमतुल्ला अलैह मदरसा में तशरीफ लाए। उस वक्त हजरत बाबा अपने उस्ताज़े गरामी से सबक हासिल कर रहे थे। सोफिया बासफा बुजुर्ग ने बाबा के उस्ताज़े गरामी से फरमाया, मौलाना इस बच्चा को आप क्या पढ़ा रहे हैं, ये तो रोज़े अजल ही से पढ़ करके आया है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सामीन हजरात जरा तवज्जो फरमाए, एक सोनार सोना चांदी को उस वक्त पहचानता है जब सोना चांदी को आग में डालता है, एक जौहरी हीरा को उस वक्त शनाख्त कर पाता है जब उसे गौर से देखता है, एक अहले इल्म दूसरे अहले इल्म को उस वक्त पहचानता है जब उससे हम कलाम होता है। मगर अल्लाह वालों की शान को देखिए, अल्लाह वाले अल्लाह वालों को एक नजर में पहचान लेते हैं और एक निगाह में उनकी पूरी जिंदगी का मुताला फरमा लेते हैं, क्योंकि निगाह वेलायत ऐसी निगाह हुआ करती है कि अपनी छोटी सी हथेली में पूरी कायनात को देख लिया करते हैं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हुजूर बाबा ताजुद्दीन औलिया अलैहि रहमत व रिजवान हजरत अब्दुल्ला शाह को कशफो करामत की हैसियत से जानते थे। उनकी इस गुफ्तगु से सीने में अजीबो गरीब कलबलाहट पैदा होने लगी और हुजूर बाबा सिसक सिसक करके रोने लगे, आंखों में अंधेरा छाने लगा। हजरत अब्दुल्ला शाह रहमतुल्लाह अलैह बाबा के करीब आए और अपनी झोली में से एक छुहारा निकाला, आधा खुद खा लिया और आधा बाबा को अता कर दिया। हजरत बाबा ताजुद्दीन औलिया उस अता करदा छुहारे को बेझिझक एक फकीर का जूठा समझ करके फौरन खा लिया और हसरत भरी निगाहों से शाह अब्दुल्लाह को देखने लगे। शाह साहब ने बाबा को अपने कलेजे से लगाया और फरमाया, बेटा कम खाओ, कम सोओ, कम बोलो, कुरान शरीफ की तिलावत इस तरह करो जिस तरह से रहमत आलम नूरे मुजस्सम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम करते थे, ये बुजुर्गी की अलामत है। इतना कह करके हजरत शाह अब्दुल्लाह वहां से गायब हो गए। मगर हजरत बाबा ताजुद्दीन औलिया के दिल में वज्दो कैफियत का जज्बा पैदा होने लगा, तजस्सुसो तलाश का आलम बेदार हुआ, दुनिया की नापायदारी और बेसबाती का एहसास होने लगा, आंखों में नूर की चमक आने लगी, सीना अनवारे इलाही से मामूर होने लगा। छुहारे के आधे टुकड़े से क्या फैज मिला जमाने की निगाहों से पोशीदा है। आधा छुहारा खाने से हजरत बाबा ताजुद्दीन को कई मंजिलों के जलवे नजर आने लगे।
मार्फत हकीकत के तसव्वुर में खो गए। फिर दूसरे बच्चों की तरह खेलना कूदना बंद कर दिया, खलवत पसंद हो गए, अपना ज्यादातर वक्त पढ़ने और जिक्र फिक्र में गुजारने लगे। अरबी फारसी के शायरों और सूफियों का कलाम हमेशा ज़ेर मुताला रहता था। मौलाना रूम और हाफिज शिराजी जैसे उस्तादु शोरा के अशार अक्सर जबान पर जारी रहते थे। आप खुले दिलो दिमाग से सच्ची इंसानियत का सबक पढ़ रहे थे, क्योंकि जमाने को आदमियत और इंसानियत का सबक पढ़ाने के लिए इस सरजमीन पर तशरीफ लाए थे। हजरत 1879 ईस्वी में कन्हान नदी में इस कदर सैलाब आया कि कामटी शरीफ की आधी आबादी उस कयामत खेज तूफान से तबाही के मंजिल पर पहुंच गई। हजारों आदमी बेघर हो गए, हजारों मकान पानी में बह गया। उसी सैलाब में हजरत बाबा साहब के नाना मोहतरम का भी मकान बह गया और गुरबत अफलास के शिकार हो गए। मजबूरी ने चारों तरफ से घेर लिया, क्योंकि सैलाब में घर का सारा सामान चला गया। कितने लोग डूब करके मर गए। अजीबो गरीब वक्त था। उस वक्त हजरत बाबा अलैहि रहमा की उम्र शरीफ 18 साल की थी। बाबा साहब के मामू हजरत अब्दुल रहमान साहब भी मजबूरी के सबब मुलाजिमत करने लगे और हजरत बाबा को भी फौज में भर्ती होने का मशवरा दिया। ताजुद्दीन तुम भी मुलाजिमत अख्तियार करो, वरना यह गरीबी दूर नहीं होगी। सामईने हजरत, आप समात फरमाए, अल्लाह वाले कभी वक्त के साथ साथ चलते हैं, कभी वक्त के रुख को मोड़ देते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने नेक बंदों को ऐसी ऐसी ताकत और कुव्वत अता फरमा देता है कि वो अपनी दुआओं से हर आने वाली परेशानियों को दूर कर देता है। सख्त से सख्त मुसीबतों को इस तरह से टाल देता है जैसे कि कोई मुसीबत आने वाली ही नहीं है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मगर अल्लाह वालों की जिंदगी के हर एक गोशे से जमाना को सब्र तशक्कुर का पैगाम मिलता है और सब्र रजा का हसीन मीनार बन करके दुनिया में रोशनी पैदा करता है। हजरत हुजूर ताजुद्दीन औलिया अपने मामू की मजबूरी के सबब मुलाजिमत करने के लिए तैयार हो गए, मगर आपकी नानी साहिबा की मोहब्बत सामने आई कि नहीं नहीं, हमारा नवासा मुलाजिमत नहीं करेगा। अंग्रेजी हुकूमत की मुलाजिमत बहुत सख्त होती है। अंग्रेजी हुकूमत के अफसरान इन जैसे मुलाजिमों को गिरी नजर से देखते हैं, लिहाजा मेरा नवासा मुलाजिमत नहीं करेगा। ये बाबा साहब अलैहि रहमा की नानी साहिबा की मोहब्बत भरी सदाए जो बाबा साहब के सर पे रहमत और प्यार की शबनम बरसा रही थी। मगर जब हजरत बाबा अलैहि रहमा की उम्र शरीफ 20 साल की हुई तो वक्त की नजाकत को देखते हुए और अपने मामू की परेशानी को मद्देनजर रखते हुए फौज में भर्ती हो गए और आपकी नानी साहिबा बड़ी मुश्किल से राजी हुई। हजरत बाबा नागपुर की रेजिमेंट 13 में सिपाही के तौर पर भर्ती हो गए। 1884 ईस्वी में हजरत बाबा अलैहि रहमा की रेजिमेंट सागर के लिए रवाना हुई और काफी अरसा तक फौज के दस्ता के साथ आप सागर में मुकीम रहे। फौज के साथ हजरत बाबा ने कई ममालिक का सफर किया, मगर अल्लाह पाक ने हुजूर ताजुद्दीन औलिया को हर मकाम पर कामयाबी अता फरमाई। मोहतरम हजरत, हुजूर ताजुद्दीन औलिया ने अपने फयूज व बरकात से बहुत से लोगों को मालामाल किया और अपने किरदार व अफाल से कई अंग्रेजी अफसर को मुसलमान भी कर दिया। हजरत बाबा नमाज इस कदर पाबंद थे कि नमाज के मुकाबले में किसी चीज की परवाह नहीं करते थे। अंग्रेजी हुकूमत की मुलाजिमत के दौरान भी हुजूर ताजुद्दीन औलिया हमेशा इबादत और रियाजत की पाबंदी करते थे। रातों के सन्नाटे में फौज के सारे अफसर सो जाते थे, मगर आप खुदा की याद में मशगूल हो जाते थे। आपकी रोजमर्रा की जिंदगी में एक नज्म था कि अपने फौजी कामों से फारिग होकर
हजरत बाबा हुजूर दाऊद मक्की अलैहि रहमा की दरगाह शरीफ पे चले जाते थे और रात भर मुजाहिदा करते थे। अक्सर रातों को उसी दरगाह पर रुक जाते और रात भर इबादत और रियाजत में मशगूल रहते थे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जब हजरत बाबा ताजुद्दीन अलैहि रहमा की नानी साहिबा को खबर मिली कि मेरा नवासा फौज के दस्ता से रात को गायब हो जाता है और नामालूम मकाम पर चला जाता है, तो बहुत परेशान हुई, कहीं मेरा नवासा बिगड़ तो नहीं गया और बुरी सोहबतों में तो नहीं फंस गया। इसलिए नानी साहिबा रात को अपने नवासे का पीछा करती हुई दरगाह शरीफ तक के पहुंच गई। देखा कि हजरत बाबा इबादत और रियाजत में मसरूफ है और आपकी पेशानी से ऐसी रोशनी फूट रही है जिससे पूरी दरगाह का हल्का रोशन है। नानी साहिबा अपने नवासे की सादत मंदी को देखकर बहुत खुश हुई और दिल से दुआएं देने लगी और धीरे धीरे आप वापस लौट आई। जब सुबह को हजरत बाबा लौट करके दरगाह शरीफ से वापस घर आए तो नानी साहिबा ने फौरन नाश्ता पेश किया। हजरत बाबा अपने हाथ के पत्थर दिखा करके कहा, नानी साहिबा मैं ये लड्डू और पेड़े खाता हूँ, आप मेरे लिए नाश्ता की फिक्र न करें। फिर आप वहाँ से चल दिए। हजरत बाबा जब तक के सागर में मुकीम थे यही मामूल था और अपने मामूल के मुताबिक रोजाना रातों को हजरत दाऊद मक्की शाह रहमतुल्लाह अलैह के आस्थाना पर तशरीफ ले जाते थे और इबादत और रियाजत में मसरूफ रहते थे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हजरात धीरे धीरे हजरत बाबा ताजुद्दीन औलिया पर जज्बो कैफियत तारी होने लगी, निगाहों में बसीरत व बसारत का जलवा चमकने लगा, दिलो दिमाग दुनियादारी से मुतनफ़िर होने लगे। आप अपने फौजी अफसर के पास पहुँचे और मुलाजिमत से सबक दोष होने की ख्वाहिश जाहिर की। सूबेदार ने कहा, अब आपकी तरक्की होने वाली है, लिहाजा ऐसे वक्त में मुलाजिमत छोड़ना मुनासिब नहीं। हजरत बाबा ताजुद्दीन औलिया ने फरमाया, जो मेरी तरक्की होने वाली थी वो हो गई। सूबेदार साहब, आप किस तरक्की की बात कर रहे हैं? मैं बचपने से मुझे जिस चीज की तलाश थी अल्लाह पाक ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके में अता फरमा दिया। अब मुझे दुनिया की दौलत की जरूरत नहीं है, मुझे तो सिर्फ खुदा और खुदा के रसूल की मोहब्बत की जरूरत है। बाबा ने फौरन वर्दी उतार कर रख दी और फौजी अहाते से बाहर आए। उस वक्त बाबा के जिस्म पर टाट का जुब्बा था। फौजी अफसर ने समझा ये पागल हो गया है, इसलिए उसने फौरन आपके मामू अब्दुर्रहमान साहब को खबर दी। आपके मामू ने आपकी नानी साहिबा को खबर भेजवाई। ममता की मारी नानी साहिबा फिर कामटी से सागर पहुंची और अपने नवासा की बिगड़ती हुई हालत को देखकर जारो कतार रोने लगी। क्या अब मेरी बेटी का चिराग भी बुझने वाला है? बाबा साहब को न तन का होश था, न बदन की फिक्र थी, न खाने पीने की फिक्र थी। सागर के गली कूचों की खाक छान रहे थे, गली गली घूमे जा रहे थे, जैसे किसी चीज की मुद्दत से तलाश हो। घंघोर जंगलों में सांप बिच्छू से बेखौफ होकर के घूम रहे थे। इसी मकाम पर किसी ने कहा है, दीवानगी इश्क बड़ी चीज है सिमाब, दीवानगी इश्क बड़ी चीज है सिमाब, ये उनका कर्म है जिसे दीवाना बना ले। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सामीन हजरात, इश्क मोहब्बत की मंजिलें अजीबो गरीब होती है। दुनिया की तमाम तर राहतों सुकून से बेखबर हो जाता है, कैफ मस्ती का आलम बरपा हो जाता है। महबूब हकीकी की तलाश में खतरनाक से खतरनाक वादियों का सफर करना पड़ता है। मस्तानगी और दीवानगी की कैफियत होशो हवास को बिल्कुल गायब कर देती है। जमाने वाले ऐसे लोगों को पागल समझते हैं। हजरात, बाबा ताजुद्दीन की नानी साहिबा के दिलो दिमाग में ये बात बैठ गई कि हमारा नवासा पागल हो चुका है, इसलिए इलाजो मालजा का इंतजाम करने लगी। बड़े से बड़े हकीम को बुलाया गया, अच्छे से अच्छे डॉक्टर बुलाए गए, मगर किसी की समझ में बाबा का मर्ज नहीं आया कि किस वजह से ये अपने आप से बाहर हैं, दिमाग का कौन सा नस खराब है। बगैर सोचे समझे दिमागी कुव्वत की दवा देने लगे और रुपये वसूल करने लगे। जमाने के डॉक्टरों और हकीम को मालूम न था
कि उस मर्ज में मुबतला है जिसमें दुनिया की दवा काम नहीं करती। ये वो बीमार है जिनको खुदा की दीद दरकार है, जिनको अपने महबूब हकीकी का महबूब जलवा चाहिए। झाड़ फूंक करने वाले तरह तरह की तावीज़ें भी दी मगर कोई फ़ायदा नहीं। अरे इसी मकाम पर तो आला हजरत अजीमुल मर्तबत आकाए नेमत दरियाए रहमत मदद दीन व मिल्लत इमाम अहमद रज़ा खां फाज़िल बरेलवी अलैहि रहमत व रिज़वान ने बहुत अच्छा शेर कहा है कि जान है इश्क़े मुस्तफ़ा रोज फजों करे खुदा, जान है इश्क़े मुस्तफ़ा रोज़े फजों करे खुदा। अरे जिसको हो दर्द का मज़ा वो नाज़े दबा उठाए क्यों। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अरे जिसके सीने में इश्क़ मोहब्बत की आग लग जाती है दुनिया का पानी उस आग को नहीं बुझा सकती। जिनकी आँखों में अकीदत मोहब्बत की रानाइयाँ जगमगाने लगती हैं, जिनकी नस नस में महबूबियत की झलक रस बस जाती है उस वक्त उनकी हालत बहुत नाजुक होती है। वह दुनिया तो दुनिया अपने आप से भी बेखबर होते हैं और दिन रात जमाले जहां आरा की तलाश में सरगिरदा रहते हैं, दुनिया के तमाम आसाइशों से कोसों दूर रहते हैं। खाना तो खाना पानी भी पीने का ख्याल नहीं होता, न रातों को नींद आती है न किसी की बातें अच्छी लगती है। जमाने की दौलत उनकी ठोकरों में होती है मगर देखना गवारा नहीं करता। अपने महबूब की मोहब्बत में जान तो जान सारा जहान भी कुर्बान करने के लिए तैयार रहता है। ऐसे ही लोगों को अहले नजर मजजूब कहते हैं। उस वक्त तक के अपने होशो हवास में नहीं आ जाता जब तक के खालिक के हकीकी को पा नहीं लेता है। उस वक्त तक के दुनिया की मंजिल पे पलट करके नहीं आता जब तक के रसूल खुदा से बातनी वसाल नहीं हो जाता है। सामईन हजरात, बाबा ताजुद्दीन औलिया भी पूरी तरह मजूब हो चुके थे, दुनिया से कोई सरोकार नहीं था। बाबा की जबान पर अल्लाह ही अल्लाह था, खुदा के इश्क के सिवा कुछ दिखाई नहीं देता था। अक्सर भूखे प्यासे रहते थे, कभी धूप में खड़े रहते थे, कभी गली कूचों में घूमते दिखाई देते थे। इस राज से नावाकिफ और बेवकूफ़ लोग उन्हें पागल कहते थे और बाबा पर पत्थरों की बारिश करते थे, तरह तरह की गालियां देते थे। बाबा किसी के करीब जाते तो फौरन भगा देते थे लोग। कामटी में बच्चों के गिरोह आपके पीछे पीछे घूमते और कोड़ा कुरकुट बाबा के सर पे डाल दिया करते थे, मगर बाबा कभी भी उन बच्चों पर नाराज नहीं हुए बल्कि और मुस्कुराते रहते थे। अगर कोई शरीफ आदमी उन बच्चों को रोकता तो आप उन पर नाराज होते और अलग थलग जबान में उनसे कुछ कहते जिनसे उस आदमी को अच्छी तरह पता चल जाता कि वाकई ये पागल है। हजरात, धीरे धीरे वक्त गुजरता गया, दौर बदलते गए। इसी सोचो फिक्र की वजह से आपकी नानी साहिबा बीमार पड़ गई और आए दिन बीमारी में इजाफा होता गया, यहाँ तक कि एक दिन ऐसा आ जा कि इस दुनिया से रुखसत हो गई। मगर बाबा साहब को कोई खबर नहीं। बचपने से परवरिश फरमाने वाली नानी साहिबा आज दुनिया को खैराबाद कह गई। आपके मामू ने कफनों दफन का इंतजाम किया, बहुत लोग उनके जनाजे की नमाज में शिरकत की, मगर हुजूर बाबा ताजुद्दीन को कोई होश नहीं कि मेरे सर की सरपरस्ती हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो गई है। नानी साहबा की वफात के बाद आपके मामू हजरत अब्दुलरहमान साहब आपके सरपरस्त बने। वह महकमा जंगलात में मुलाजिम थे और मकाम चांदा में तैनात थे। वह कामटी से बाबा साहब को चांदा ले गए और वहाँ जंगली कबायली और जादू टोना करने वाले बड़ी तादाद में रहते थे। उन लोगों से भी बाबा साहब का इलाज करवाया मगर कोई फ़र्क नहीं पड़ा, यहाँ तक कि और मर्ज बढ़ता गया। सामईन हजरात, एक सच्चे आशिक सादिक का इलाज उनके महबूब का दीदार हुआ करता है। बाबा चांदा के जंगलों में घूमते थे, कभी चांदा के कदीम किला के खंडरों में या किसी बुर्ज के नीचे मुराकबा में बैठ जाते थे। न उन्हें खाने का होश था न कपड़ों की ज़रूरत, जाड़ा गर्मी बरसात उन पर कोई असर नहीं करता था। आजिज आकर मामू साहब ने फिर आपको कामटी में पहुँचा दिया। अब कामटी में कोई देखभाल करने वाला नहीं था, इसलिए बाबा साहब जंगलों में आज़ाद घूमते थे, सड़कों पर पड़े रहते थे, किसी पुल के नीचे या किसी खंडर में पड़े रहते थे, कई कई दिन तक के खाना नहीं खाते थे।
तन पर कोई कपड़ा नहीं था बल्कि बिल्कुल बलहना रहते थे। अगर किसी ने कुछ खाने को दे भी दिया तो कुत्तों को खिला देते थे। इसी हालत में 4 साल गुजर गए। उन 4 सालों में बाबा साहब से कई करामतें जहूर में आईं। धीरे धीरे लोगों के दिलों में यकीन होने लगा कि आप पागल नहीं है, आप दीवाना नहीं है, बल्कि अल्लाह के वली हैं। एक दिन आप बाजार से गुजर रहे थे कि रास्ता में एक सुनार का मकान था। आपने फरमाया, बाबू इस मकान को फौरन खाली कर दो वरना हलाक हो जाओगे। सुनार आपका अकीदतमंद था, फौरन खाली कर दिया। दूसरे दिन सुनार जब अपना घर देखने के लिए आया तो कांप गया कि सारा घर जल करके खाक सतर हो गया है। जो सामान निकाल लिया वो बच गया, जो घर के अंदर रह गया था सब जल करके राख हो गया है। बाबा की इज्जत उसकी निगाह में और बढ़ गई। हिंदू था मगर बाबा को एक महात्मा की हैसियत से समझता था। बेसाख्ता उसकी आंखों में आंसू जारी हो गए और बाबा की तलाश में निकल पड़ा। ढूंढते ढूंढते एक पुलिया के नीचे बाबा को पा लिया। दौड़कर कदमों पे गिरा। बाबा साहब ने उसके और उसके खानदान वालों को आफते नागहानी से बचा लिया था। अब तो बाबा की शोहरत और बढ़ गई और सैकड़ों जरूरतमंद बाबा के पास आने लगे। हर वक्त बाबा के सामने भीड़ लगी रहती थी। सामईन हजरात, इस दुनिया के मतलब परस्त इंसान का अजीबो गरीब हाल है। इसके हकीकी के मतलाशी को पागल समझते हैं मगर जब उनकी हकीकत जाहिर होती है तो उनकी राहों में अपनी आंखें बिछाने को तैयार रहते हैं। जब तक के हुजूर ताजुद्दीन औलिया अलैहि रहमत व रिजवान हालत जज्ब में थे, दीवानगी व मस्तानगी में नगर नगर डगर डगर मस्तानावार घूम रहे थे, गली कूचों की खाक छान रहे थे, तो जमाना पागल समझता था। न कोई अपने करीब आने देता था। सर्दी के सख्त मौसम में ठंडी से जानवर तो जानवर इंसान भी मर रहे थे मगर हजरत बाबा नंगे बदन खुली हुई जगह पे पड़े रहते थे। कोई पूछने वाला तक नहीं था। आखिर इस पागल के जिस्म में भी तो जान है, जरा एक दो कपड़े ही इसके बदन पे डाल दूं। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अक्ल से मावरा लोगों की खिदमत किया करो। किसी मजबूर जदा की मजबूरी के वक्त फौरन पहुंचो। किसी को परेशान देख करके जल्दी से उसके करीब जाओ और हाल पुरशी करो। हो सकता है उसकी परेशानियों के पर्दे में तुम्हारी भलाई छुपी हुई हो और तुम खुदा के फजलो करम के मुस्तहक हो जाओ। चाहने वालों के दिलों को तोड़ना नहीं चाहिए, हाजतमंदों को अपने दरवाजे से रुसवा नहीं करनी चाहिए। करो मेहरबानी तुम फर्शे जमी पर, अरे खुदा मेहरबान होगा अर्शे बरी पर। इसी तरह हुजूर ताजुद्दीन औलिया अलैहि रहमत व रिजवान जिस वक्त जज्बो कर्ब के समंदर किया था गहराइयों में डूबे हुए थे और दर दर की ठोकरें खा रहे थे मगर समाना उस खुदा के बरगुजीदा बंदा को धुतकार करके भगा रहा था कि ये पागल और दीवाना हो गया है, इसकी मदद करने से कोई फायदा नहीं। लेकिन हजरत बाबा ताजुद्दीन अपने आप के लिए पागल नहीं बने थे बल्कि रसूल पाक के लिए दीवानावार फिर रहे थे, खुदाए पाक के लिए दर दर की ठोकरें खा रहे थे। लेकिन सामईन हजरात, देखते ही देखते, घूमते ही घूमते, चलते ही चलते, वक्त के अजीबो गरीब मरहलों से गुजरने के बाद महबूब हकीकी का वो जलवा नजर आया तो होश में आ गए और खिदमत खल्क का जज्बा पैदा हुआ और उस इर्तका की मंजिलें कदमों में अंगड़ाइयां लेने लगी। दर दर की ठोकरें खाने वाला मजलूब अपने हाथों के अदना से इशारे में जिंदगी की खैरात बांट रहा है, दुखियों के दुख को दूर फरमा रहा है, मुसीबत जदों की मुश्किल कुशाई भी फरमा रहा है। हजरत हुजूर ताजुद्दीन औलिया अलैहि रहमा मखलूक खुदा से छुपने की बहुत कोशिश कर रहे थे, यहां तक कि खारजार वादियों में कई कई रोज छुप जाते थे, लोगों की नजर से पोशीदा रहते थे, मगर लोग अपने कामों को छोड़कर आपकी तलाश में सरगिरदा रहते थे। जिस जगह बाबा तशरीफ लाते लोगों की भीड़ लग जाती थी, फरियादियों की फरियाद से हजरत बाबा परेशान हो जाते थे, मगर बाबा की एक निगाह करम जिस पर हो जाती
उसका बरसों का बिगड़ा हुआ काम एक पल में बन जाता था। धीरे धीरे बाबा की शोहरत चारों तरफ फैलने लगी। अरे दीवाने को दीवाने की नजरों से न देखो, दीवाने को दीवाने की नजरों से न देखो। दीवानों तो बहुत सोच के दीवाना बना है, दीवाना तो बहुत सोच के दीवाना बना है। कामोटी में हजरत बाबा जरूरतमंदों और अकीदतमंदों की रोज अफजों की भीड़ से घबराने लगे। अल्लाह वालों की रूहानी गजा खुदा की इबादत हुआ करती है, दरूदो सलाम की बरकत से उनकी रूहानी प्यास बुझती है। हजरत बाबा ताजुद्दीन अवलिया ने देखा कि अगर मखलूक खुदा से न बचूंगा तो इबादत करना दुश्वार हो जाएगा, हमारी रूहानी कैफियत की मंजिलें छूट जाएंगी। ज़रूरी है दुनिया की निगाहों से पोशीदा रहने के लिए कोई ऐसी जगह तलाश की जाए जहां दिल खोल करके खुदाए वहदहु ला शरीक की इबादत कर सकूं। मगर कामटी के इलाका में कोई ऐसी जगह नहीं थी, कोई ऐसी वादी नहीं मिली जहां जाते थे लोग पहुंच जाते थे और चारों तरफ से घेर करके आपके कदमों को बोसा देने लगते थे, अपनी जिंदगी की दर्द भरी कहानी को बाबा के गोशे गुजार करने लगते थे। बाबा किसी तरह लोगों से छुप छुपा करके नालियों में डूबे रहते थे, कीचड़ों गलाजत में का कीड़ा निकाल निकाल करके अपने मुंह में डालते थे, फिर भी समान आपके कदमों में आंखें बिछाने को तैयार था। लोग बाबा को कीचड़ों गलाजत से निकला हुआ अनमोल हीरा समझ करके फौरन दामन को थाम लेते थे। बाबा अपनी कैफियत में होते, जमाना अपनी मतलब परस्ती में होता। जब बाबा ने देखा कि न अल्लाह की मखलूक से पोशीदा रहने में भलाई है तो आपने एक तरकीब सोची कि सबसे बेहतर है कि मैं पागल खाना चला जाऊं और जेल की अंधेरी कोठरी में दिल खोल करके इबादत इलाही करूंगा, महबूब हकीकी का जलवा देखूंगा, रसूल पाक के जलवे जेबा पे अपनी जिंदगी को ताबनाक बनाऊंगा, उनके फैज़ो करम की छाँव में इल्लल्लाह की ज़र्ब लगाऊंगा। बहरहाल हजरत बाबा ताजुद्दीन अवलिया दूसरे दिन ही एक लेडीज़ क्लब में पहुँचे जहाँ कुछ अंग्रेज़ी औरतें टेंस खेल रही थी। बाबा उन औरतों के सामने बिल्कुल बरहना हो गए। अंग्रेज़ी औरतों में कोहराम मच गया और चीखों पुकार करने लगी। एक जालिम पुलिस को बुला करके उसके हवाले कर दिया। पुलिस वाले बाबा को बेतहाशा मारना शुरू किया मगर बाबा मुस्कुरा रहे थे। हुरो गिल्मा की आंखों पर कदम रखने वाला खुदा का वली आज एक अंग्रेजी हुकूमत के नापाक कुत्ते के हाथों से डंडे की मार खा रहा है और हंस हंस करके अपने रब को पुकार रहा है कि आज मेरी दिल की मुराद पूरी हो रही है। सामिन हजरात, अल्लाह वालों में और आम इंसानों में यही फ़र्क है। दुनिया की हर शय पर आफतें आती है, मुसीबतें आती हैं, जिस तरह से हम और आप परेशान होते हैं इससे कहीं ज़्यादा अल्लाह वाले परेशान होते हैं। मगर हम और आप वक्त की आफतों मुसीबतों से घबरा करके रोने लगते हैं, आहो बका करने लगते हैं, मगर अल्लाह वाले दुनिया की तमाम आफतों मुसीबतों को हंस हंस करके सह लेते हैं और खुदा का शुक्र अदा करते हैं। जितनी सख्त मुसीबत होती है, जितना कठिन दर्द और कर्ब होता है, इतना ही और ज़्यादा मुस्कुराते हैं। हजरत बाबा ताजुद्दीन औलिया ने उस राह से विलायत हासिल किया है जिस राह पे चलने वालों को लोग पागल कहते हैं और दीवाना कहते हैं। यूं तो हर इंसान दीवाना होता है मगर आम इंसान अपने आप का दीवाना होता है, मगर ये फ़कीर खुदाए पाक का दीवाना होता है, ये फ़कीर रसूल पाक का दीवाना होता है, ये फ़कीर गौसे पाक का दीवाना होता है, ये फ़कीर गरीब नवाज का दीवाना होता है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सामीन हजरात, हुजूर बाबा ताजुद्दीन औलिया अलैहि रहमतु व रिज़वान को पुलिस वालों ने हाथों में हथकड़ियाँ और पाँव में बेड़ियाँ पहना करके पागल खाना की अंधेरी कोठरी में डाल दिया। उस वक्त बाबा की उम्र शरीफ 31 साल 5 महीने 7 दिन की थी। हालत जज्ब भी एक तरह का मुकम्मल पागलपन है। दुनिया वाले भी अल्लाह वालों को हमेशा से पागल ही कहते आए हैं, मगर हकीकत यह है कि फ़कीर अल्लाह के इश्क में अपने आप से गाफिल रहते हैं और दिन रात सिर्फ एक ही चीज़ की तलाश रहती है, खुदा और खुदा के रसूल का जलवा देखने को हमेशा बेकरार रहते हैं। क्योंकि जलवा खुदा और जलवा मुस्तफ़ा इश्क़ हकीकी की आखिरी मंजिल है। इस मकाम पर पहुंच करके बंदा बंदा नहीं होता है बल्कि फनाफिल्ला हो जाता है, फनाफिर रसूल हो जाता है और उसकी ताकत का ये आलम होता है
कि हाथ बंदे का होता है, हाथ बंदे के होते हैं काम खुदा का होता है, पांव बंदे के होते हैं मगर चलना खुदा का होता है, आंखें बंदे की होती है मगर उस आंखों से देखना खुदा का होता है, जबान बंदे की होती है और बोलना खुदा का होता है, कान बंदे के होते हैं और सुनना खुदा का होता है, और वह खुदा की मोहब्बत में इस कदर कामयाब हो जाता है कि उसका इतना आला मकाम होता है कि जब वह नीचे को देखता है तो तहतु सरा नजर आता है, और जब ऊपर को देखता है तो अर्शे खुदा नजर आता है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, आन की आन में पूरी कायनात की सैर कर लेता है, एक ही वक्त में जहां चाहे पहुंच जाता है और वह पूरी कायनात की खबर रखता है। हजरत 27 अगस्त 1892 ईस्वी को हजरत बाबा ताजुद्दीन औलिया को पागल समझकर पुलिस वालों ने मार पीट कर हाथों पैर में हथकड़ियाँ और बेड़ियाँ डालकर पागल खाना के अंधेरी कोठरी में ले जाकर डाल दिया और उसके दरवाजे पे बहुत बड़ा ताला लगा दिया। मगर बाबा साहब उसी दिन ही कामुटी में घूम रहे थे, नागपुर से कामुटी शरीफ काफ़ी दूर है, जब पागल खाना का अंग्रेज़ी अफसर अर्दली बाजार से सौदा खरीदने आया तो देख करके हैरान रह गया कि इस पागल को तो आज ही पागल खाना में रखा गया था मगर ये कामुटी में कैसे घूम रहा है। मगर उस अंग्रेज़ी अफसर की अक्ल पर बदअकली का पर्दा पड़ा हुआ था, उसने सोचा कि पागल खाना का कोई कर्मचारी इस पागल को बाहर निकाला है, यकीनन किसी मुसलमान कर्मचारी का ये काम होगा, सौदा खरीदना भूल गया और उल्टे पाँव नागपुर पहुँचा और फौरन पागल खाना के इंचार्ज पर बरसना शुरू किया कि तुम लोगों ने एक पागल को यहाँ से निकाल दिया है। इंचार्ज ने कहा यह कैसे हो सकता है कि पागल यहाँ से निकल कर के भाग जाए। अफसर ने कहा मैं अभी अभी कामटी में देख करके आ रहा हूँ, वो पागल बाजार में घूम रहा है। इंचार्ज घबरा गया और फौरन अपने अफसर को साथ लेकर पागल खाना की उस कोठरी के दरवाजे पर पहुँचा जिस कोठरी में बाबा साहब को बंद किया गया था। इंचार्ज ने दरवाज़ा खोल कर देखा कि बाबा उस कोठरी में मौजूद थे। अफसर हैरान होकर के कभी ताला देख रहा था कभी बाबा को देख रहा था। इतने में अंदर से बाबा ने आवाज़ दी देखता क्या है, अरे हवा आती भी और हवा जाती भी है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, हजरत बाबा की इस करामत से वह अफसर बहुत ज़्यादा बाबा साहब का मुतक़िद हो गया और हर एतवार को अपने बाल बच्चों के साथ बाबा की ज़्यारत के लिए पागल खाना में आने लगा और पागल खाना का इंचार्ज भी बाबा साहब का बहुत ज़्यादा गर्वेदा बन गया। सारे स्टाफ की नज़र में बाबा साहब का एक अजीम मर्तबा पैदा हो गया। हजरत बाबा पागल खाना की अंधेरी कोठरी से ही बहुत लोगों तक के दीने नबी का फैज पहुंचाया और आए दिन लोग फयूज़ो बरकात से मालामाल हो रहे थे। किसी अंधों को बाबा ने रोशनी अता फरमा दी, किसी मरीज लाइलाज को बाबा ने दस्ते शफकत फेर करके शिफायाब कर दिया। पागल खाना का जो कैदी जान बचाने के लिए फरार हो गया था वो खुद ब खुद आ गया और बाबा के कदमों पे अपना सर रख दिया। पागल खाना का इंचार्ज जनाब अब्दुल मजीद खां थे, हजरत बाबा के सच्चे अकीदत मंद थे। एक बार बम्बई जाने की इजाज़त मांगी कि हुजूर मुझे बम्बई जाना है, लिहाजा आप अपनी दुआओं के साथ इजाज़त मरहमत फरमाइए। हजरत बाबा ने खामोशी अख्तियार की मगर डॉक्टर साहब इसरार पे इसरार कर रहे थे। आखिरकार आजिज आकर के बाबा ने एक झाड़ का पत्ता तोड़ करके जनाब अब्दुल मजीद खां को दिया और फरमाया कि नहीं मानते हो तो तुम चले जाओ। चुनानचे पागल खाने का इंचार्ज जनाब अब्दुल मजीद खां साहब बाबा का दिया हुआ पत्ता अकीदत मोहब्बत से अपनी जेब में रखा और बम्बई के लिए रवाना हो गए। ट्रेन से सफ़र शुरू किया, जैसे गाड़ी भुसावल स्टेशन पर पहुंची तो डॉक्टर अब्दुल मजीद खां रेलगाड़ी से नीचे उतरे और किसी ज़रूरत से लाइन पार करने लगे। अचानक एक तेज़ रफ्तार इंजन उसी लाइन पर आ गया और डॉक्टर अब्दुल मजीद साहब मौत के खौफ से बेहोश होकर के गिर पड़े मगर इंजन आकर के वहाँ रुक गया। ड्राइवर और फायरमैन इंजन से नीचे उतरे और बेहोश अब्दुल मजीद साहब को उठाया और होश में लाया, कहा कि आप यकीनन कोई वली या महात्मा है इसलिए कि तेज़ रफ्तार इंजन बगैर ब्रेक लगाए यहाँ आकर के रुक गया है, इससे पता चलता है कि आप ज़रूर कोई पहुँची हुई शख्सियत है। डॉक्टर अब्दुल मजीद साहब ने
पूरी कहानी सुनाई और कहा मैं कोई वली या महात्मा नहीं हूँ बल्कि एक अल्लाह के वली का अदना गुलाम हूँ जिन्होंने बड़ी मुश्किल से सफ़र करने की इजाज़त दी थी और एक झाड़ का पत्ता भी हिफाजत के लिए दिया था। यह उसी मर्द हक आगाह की करामत है जो मेरी जान बची है, वरना मैं मौत की दहलीज पर पहुँच गया होता। बाबा किस करामत से भुसावल स्टेशन पर बहुत बड़ा हंगामा पैदा हुआ और सबकी जबान पर बाबा का वालिहाना चर्चा था। लोग आलम इश्तियाक में महव होकर हजरत बाबा ताजुद्दीन औलिया की बारगाह की हाजिरी में तड़पने लगे और उनके दीदार की कैफियत अंगड़ाया लेने लगी। इस तरह से बाबा साहब ने पागल खाना के अंधेरी कोठरी में रह करके बेशुमार लोगों को जिंदगी की भीख अता फरमाई है और आने वालों के खाली दामन को गौहर मुराद से भर दिया है। उस अंधेरी कोठरी से बाबा ने अकीदत मोहब्बत का ऐसा चराग जलाया, ऐसी शमा रोशन किया जिसकी रोशनी से पूरे भारत में उजाला पैदा हो गया और दूर दूर से लोग पागल खाना में आकर के हाजतमंदों की सफ में खड़े रहते थे और बाबा की निगाह करम से अपनी मुरादों को पहुंचते थे। सामीन हजरात, वो पागल खाना जिसके ख्याल से आज भी इंसानियत रोने लगती है, आदमी का जहन कांपने लगता है, आज भी पागल खाना के खौफ से पागलों का दिमाग अच्छा होने लगता है। ऐसा वैसा पागल वहां की वहशियत और बर्बरियत को देख करके दम तोड़ने पे मजबूर हो जाता है, मगर कुर्बान जाओ इस्लाम के उस मुकद्दस शहजादे पर, नागपुर के उस जन्नती दूल्हा पर जिन्होंने शहर के आशाइश व आराम को छोड़कर पागल खाना की उस अंधेरी और खौफनाक कोठरी को अपना मस्कन बनाया, जिनकी मोहब्बत में जमाना खुद ब खुद खुशी खुशी पागल खाना पहुंचने की कोशिश करता था। दौलत लेनी है तो पागल खाना जा रहे हैं, नौकरी लेनी है तो पागल खाना जा रहे हैं, अगर कोई काम बिगड़ रहा है तो पागल खाना जा रहे हैं। आशिकान ताजुद्दीन औलिया उस वक्त तक के कोई काम नहीं करते थे जब तक के बाबा की जियारत नहीं कर लेते थे। लोग भूख और प्यास की शिद्दत उठाना गवारा करते थे मगर बाबा की जुदाई गवारा नहीं करते थे। अंग्रेजी हुकूमत के कलेजे दहल रहे थे, बड़े से बड़े अफसरान बाबा के सामने पागल खाना में पागल बन करके खड़े रहते थे। न जाने इस पागल बाबा की याद में कैसे कैसे लोग पागल बनकर के गली कूचों में फिर रहे थे। पागल खाना में बेशुमार करामतों का सदूर होने से और आने जाने वालों को फैज़याब होने से हजरत ताजुद्दीन औलिया की दूर दूर तक के शोहरत होने लगी। हजारों हजार की तादाद में लोग रोजाना पागल खाना में बाबा की दर्शन के लिए आने लगे। उन आने वालों में बहुत से अंग्रेजी अफसर भी थे जिनको मुकम्मल यकीन हो गया था कि बाबा कोई मामूली इंसान नहीं है बल्कि खुदा रशीदा बुजुर्ग है, ये बाबा पागल नहीं है बल्कि इश्क़े इलाही में डूबे हुए एक सच्चे परहेजगार हैं, ये अपने वक्त के बहुत बड़े दीनदार हैं, रसूले गरामी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सच्चे आशिकजार हैं, लिहाजा ऐसी शख्सियत को पागल खाना में रखना ठीक नहीं होगा। बहुत से लोग पागल खाना की वजह से इनके दीदार से महरूम रह जाते हैं और उनकी मुरादें पूरी नहीं हो पाती हैं। हजरत बाबा ताजुद्दीन औलिया के चेहरे मुबारक को देखने के लिए झुंड के झुंड लोग बेचैन व बेकरार रहते थे। इसी बातों को मद्देनजर रखते हुए अंग्रेजी हुकूमत के अफसरान, नंबरदार और बड़े बड़े ओहदेदारान ने मशवरा किया कि बाबा साहब को पागल खाना से निकाल कर किसी ऐसी जगह पर सुकूनत पजीर किया जाए जहां तमाम लोगों की तमन्नाएं पूरी हो, सुकून इत्मीनान से बाबा की जियारत की जाए। लगातार हजरत बाबा ताजुद्दीन औलिया को पागल खाना की उस भयानक और खारजार कोठरी में रहते रहते 16 साल गुजर गए। इस दौरान हजरत बाबा से बहुत से करामतें जाहिर हुई, फैज़ो करम से बहुत लोग माला माल हुए, उस इलाका में एक हसीन और जमील खुशहाली बहाल होने लगी। बाबा साहब की दुआओं से बेकार लोग कामयाब होने लगे, दुनिया इंसानियत में खुशी और मसरत की लहरें दौड़ने लगी। गम और अंदोह का मारा हुआ इंसान बाबा के चेहरे को एक नज़र देख लेता था तो उसके चेहरे पर खुद ब खुद मुस्कुराहट की कली खिलने लगती थी। बाबा साहब का वो अजीम शान किरदार, अनमोल अफाल से लाखों दरिंदा सिफत इंसानों को बंदगी का शऊर मिल गया और उन्हें निजात की मंजिल तक पहुंचने में भरपूर कामयाबी मिली। ताज वाले की अजमत पे लाखों सलाम, ताज दी ताज मिल्लत पे लाखों सलाम,
जिसके अदना इशारे से बिगड़ी बने ऐसी चश्मे इनायत पे लाखों सलाम। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सामिने हजरात, इस्लामी नातो तकरीर और कव्वालियों की कैसेटों का अजीम मरकज़ सोनिक इंटरप्राइजेज, मीना बाज़ार, जामे मस्जिद दिल्ली। अब आप शान ता